Hello friends, welcome to Get Questions. In this session we will discuss about Get 1994 में वेक्टर कैलकुलस के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आज हुए हैं उनके रिलेटेड दो क्वेश्चन हम देखते हैं। लिमिट द वैल्यू ऑफ लिमिट एक्स टेंड्स टू इनफाइनाइट साइन एक्स अपॉन एक्स इज वैल्यू क्या होती है। तो सबको पता है कि साइन वेरी फ्रॉम कैसे क्या होता है -1 to 1 अपॉन एक्स इज इनफाइनाइट। इनफाइनाइट को पुट करते तो कोई भी नंबर हो उनके डिनोमीटर में इनफाइनाइट होता है तो वो एक अप्रोक्सीमेट हमारा क्या आता है, 0 आता है। 1 अपॉन इनफाइनाइट इज 0। अब देखते हैं द वैल्यू ऑफ लिमिट एक्स टेंड्स टू इनफाइनाइट 1 अपॉन साइन एक्स माइनस 1 अपॉन टेन एक्स। इससे हम कैसा लगते हैं, टेन एक्स इज साइन एक्स अपॉन कोस एक्स अपॉन साइन एक्स 1 माइनस कोस एक्स अपॉन साइन एक्स। अब हमें एल हॉस्पिटल का रूल को अप्लाई करना है। एल हॉस्पिटल में क्या आता है, डिनोमीटर और न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन करना है। साइन एक्स अपॉन कोस एक्स इज टेन एक्स और टेन इनफाइनाइट इज इनफाइनाइट। ओके, यहाँ 10 0 होता है, एक्स की जगह 0 होता है तो हमें क्या पुट करना पड़ता है, 10 0 इज 0। अब ये हमारे कुछ काम का तो नहीं है लेकिन फिर भी कह देता हूँ। वेल्डिंग के रिलेटेड कुछ इक्वेशन है, एच इक्वल टू आई स्क्वेयर आर टी। तो एच क्या है, हीट इनपुट, आई क्या है करंट, आर इज रेजिस्टेंस, टी टाइम, रो इक्वल टू एम अपॉन वी। जब भी हमें सपोज इसके रिलेटेड एक एग्जाम्पल देखते हैं, द मास ऑफ kerosene is 45 kg and its volume is 3 meter cube. What is its density? तो रो इक्वल टू एम अपॉन वी। तो एम हमारा क्या दिया हुआ है 45, वी क्या है 3। तो रो हमारे डेंसिटी क्या आएगी 15 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ओके, अब इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में हमें क्या किया गया है कि हमें हीट को फाइंड करना है। इफ करंट इज 2, रेजिस्टेंस इज 4 एंड टाइम इज 2। हमने वेल्डिंग में एक इक्वेशन को हमें रिमेम्बर रखना है, एच इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी। वेरी मच इम्पोर्टेंट इज आई हमारा क्या दिया हुआ है 2 स्क्वायर इंटू 4 इंटू 2। तो एच हमारी क्या आएगी, हीट हमारी क्या आएगी, उसमें हमारी क्या आएगी 32। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।